दोस्तों, आज हम कहीं दूर नहीं जाने वाले, बल्कि आज मैं आपको अपने ही गांव की एक खूबसूरत सैर पे ले चलूँगी, वो भी सीधे मेरे ऑर्चर्ड में। तो स्वागत है आपका कुल्लू के इस प्यारे से गांव बजौरा में। और पता है, यहाँ से सामने जो आपको नज़र आ रहा है वो है बिजली महादेव।